अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, उम्मीद करता हूँ सब भाई खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं मोहम्मद खलील डेरा गाजी खान से बात कर रहा हूँ। ये माशाल्लाह से आज आप दोस्तों को नई बच्चों वाली बकरियाँ दिखा रहा हूँ। पहले जैसा कि आप जानते हैं मैंने वीडियो लगाई थी, वो माल सेल हो गया था, तो दोस्तों ने कहा दोबारा खलील भी आप बच्चों वाली बकरियाँ दिखाओ। ये मैं आज आपको नई बच्चों वाली बकरियाँ दिखा रहा हूँ। बाकी जो भाई आप में से पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह उसे देंगे। बाकी कार को भी मेरी आल पाकिस्तान में सर्विस अवेलेबल है, अगर मेरे फार्म पे विज़िट करना तो वो भी कर सकते हैं। बाकी माल ये नहीं करा, माल तो अल्हम्दुलिल्लाह से हमारे पास हज़ारों की तादाद में होता है। आप दो जब भी आएंगे जितना माल चाहिए आपको खलील गोट फार्म में मिलेगा। लेकिन हर कोई बच्चों वाली बकरियों की वीडियो लगाता है, लेकिन माले जो हम बकरियाँ दिखाते हैं ना, दूध इतना होता है जैसे गाय की तरह होता है और बच्चे भी माले से प्योर होते हैं। बाकी मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ फेसबुक पे व्हाट्सएप पे शेयर ज़रूर करनी है। बाकी जो भी पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह उसे देंगे। मैं आपको एक एक बकरी की प्राइस इसलिए बताऊंगा क्योंकि किसी दोस्त को एक चाहिए ना तो वो एक भी मिल जाएगी, अगर आपको सारी लाड़ चाहिए ना वो वीडियो के एंड में बताऊँगा। बाकी वीडियो यार एंड तक देखनी है, आपको हर एक बकरी को दूध पिला के और रेट इनका बताऊँगा। बाकी वीडियो पसंद लाइक शेयर ज़रूर करना। बाकी बढ़ते हैं वीडियो के जानिब। तो ये नंबर 1 पे बकरी आ रही, ठीक है, और इसके साथ 2 बच्चे हैं। कुल टोटल जो है 6 बकरियाँ और 10 बच्चे हैं। एक मेल है और एक फीमेल है, दोनों मेल है। माजले इसका फेस देखें, ये राजनपुरी गुलाबी में और तोता फेस में, ठीक है, ये वाला मेल है एक, और दूसरे नंबर पे अबलक राजनपुरी गुलाबी फेस में, ठीक है। और दोस्त कमेंट करते हैं कि रेट कम दे, लेकिन मेरा भाई आप ये देखा करके बच्चे कितने के और बकरी कितने की, हाइट लंबाई आपके सामने, इनके दो दूध ना मेरे सब बकरियों के ज़्यादा है। बाकी वीडियो की थोड़ी जल्दी करता हूँ, दोस्त शिकायत भी करते हैं कि आप वीडियो ज़्यादा बनाते हैं, ठीक है, तो मैं कम बनाऊँगा। बाकी जो भी पहले रब्ता करेगा, कार को मेरी आल पाकिस्तान में सर्विस अवेलेबल है। ये नंबर 1 पे आ रही है और ये फ़ाइनल आपको 55,000 रुपये की मिलेगी। कम से कम आप 30,000 रुपये की बकरी लगा लें और कम से कम इस तरह के आप बच्चे लगा लें माशाल्लाह से। गोड फार्मिंग करें, सुन्नत तरीका भी है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, तो ये जो है ना आप 2-3 महीने के बाद बच्चे भी सेल करो, इनमें भी आपको प्रॉफिट मिलेगा माशाल्लाह से। दोनों मेल हैं, ये अगर आप कुर्बानी के लिए तैयार करो तो भी फ़ायदा है। बकरी का जो दूध है ना वो आपको मैं दिखाता हूँ। ये नंबर 1 पे फाइनल 55,000 की देंगे। दांतों में जो ना 4 दांत है, मैं आपको दूध पिला के दिखा देता हूँ, ठीक है, इसका थैली वगैरह भी आपको दिखाता हूँ। और ये बाकी जो ना मैं आपको दूध पिला के दिखाता हूँ। ये महिला से बच्चे दूध पी रहे हैं। बाद का दोस्त कहते हैं कि इनके बच्चे नहीं होते। महिला जैसे इस तरह की बकरी आपको किसी ने देखा जैसे गाय की तरह दूध होता है, महिला बच्चों को दूध पिला के ना आप इसमें से आराम से जो ना 2 लीटर दूध निकाल सकते हैं। बाकी जो चीज़ है वो आप क्लियर बताएंगे, लेकिन हर बंदा जो ना बकरियों की वीडियो लगाता है, लेकिन इस तरह का दूध नहीं होता। 2-2 लीटर दूध माशाल्लाह से जैसे गाय की तरह दूध होता है। ये देखिए, ठीक है मेरा भाई। अब आपको जो ना मैं इसको चला के दिखा दूँ। ये नंबर 1 पे आ रही है, 55,000 की देंगे। 2 मेल है बस छोड़, अब ब्लैक प्रिंट बकरी और राजनपुरी बच्चे हैं। और ये बाकी जो ना मैं आपको चला के दिखा, बकरी की हाइट लंबाई देखें और ये बच्चे भी आप चेक करें, ठीक है। और ये बाकी माशाल्लाह से 2 नंबर बकरी आ रही, राजनपुरी गुलाबी बकरी है। मतलब इसकी फेस देखें, हाइट लंबाई आपके सामने। ये 2 नंबर पे इसके साथ भी जो ना 2 बच्चे हैं, एक मेल है और एक फीमेल है। राजनपुरी गुलाबी और तोता फेस में, ये वाला एक मेल है और ये राजनपुरी फीमेल है। ये देखिए फेस भी आप चेक करें, बिल्कुल तोता। और ये बाकी 2 नंबर बकरी आपको फाइनल मिलेगी 46,000 रुपये की, ठीक है। कम से कम 30,000 रुपये की बकरी लगा लें। और बच्चे कितने के माशाल्लाह से, हाइट देखें, गुलाबी बकरी है, बड़े कान है, ये चीज़ होती है गुलाबी, ठीक है मेरा भाई, आप चेक कर सकते हैं। ये बाकी मतलब बकरी की हाइट लंबाई और खूबसूरती आपके सामने। बाकी जो चीज़ है ना वो आप क्लियर बताऊँगा, ठीक है। ये 46 की आ रही है, 2 नंबर पर बकरी है, एक मेल है और एक फीमेल है। मैं आपको दूध पिला के दिखा देता हूँ। डांदरी का दांतों में 4 दांत है, मैं आपको दूध पिला के दिखा देता हूँ। और ये बाकी जो ना मैं आपको दूध पिला के दिखाता हूँ। बकरी की हाइट लंबाई देखें और बच्चे जो ना बच्चे दूध पी रहे हैं, ठीक है। माइला से बच्चों को दूध पिला के ना 1 लीटर सुबह शाम दूध देती है, चड्डे शीशे की तरह माशाल्लाह से। ये चीज़ होती है असल चीज़ की पहचान, ठीक हो गया मेरा भाई। ये देखें ठीक हो गया। ये दूध 1 लीटर देती है सुबह शाम का, बच्चों को पिला के। एक मेल फीमेल 2 नंबर प्यारी 46,000 रुपये की फ़ाइनल मिलेगी। और ये बाकी माशाल्लाह से नंबर आ रही है 3 पे बकरी और मज़े की वजह के साथ भी 2 बच्चे। अब ब्लैक प्रिंट में बकरी है माशाल्लाह से और गुलाबी फेस में, ये देखिए। और ये बच्चे, एक मेल है और एक फीमेल है। राजनपुरी गुलाबी में मेल है और ये राजनपुरी गुलाबी में फीमेल है। ये महिला से नंबर आ रही है 3 के ऊपर, एक मेल है गुलाबी में और एक फीमेल है। ये देखें, इनके कलर भी आप देखें, फेस प्योर चीज़ है महिला से, तोता फेस में। ये फीमेल है माशाल्लाह से और ये वाला गुलाबी तोता फेस में मेल है, ठीक है। और ये 3 नंबर पे बकरी आ रही है और फाइनल आपको मिलेगी 45,000 रुपये की, ठीक है। मैं आपको दांत भी दिखाता हूँ और दूध पिला के दिखाता हूँ। दांतों में जो ना बकरी 4 दांत है, मैं आपको दूध पिला के दिखा देता हूँ। और ये बाकी जो ना मैं आपको दूध पिला के दिखा देता हूँ, ठीक है। और ये बच्चा दूध पी रहा है माशाल्लाह से, ना किसी ने पकड़ा हुआ ना कुछ किया हुआ। चड्डे भी माशाल्लाह से शीशे की तरह है, दूध भी माशाल्लाह से काफ़ी अच्छा है और बच्चे भी देखें माशाल्लाह से। ये इसका दूध है, 1 लीटर सुबह शाम दूध देगी बच्चों को पिला के। 2 लीटर भी दे सकती है, लेकिन ये मैं आपको कम बता रहा हूँ क्योंकि बच्चे भी दूध पीते हैं ना। ये देखिए फेस आप चेक करें, बिल्कुल खूबसूरत है, बस कर यार।
ये 3 नंबर पर फाइनल आपको 45,000 रुपये की देंगे। और ये बाकी माशाल्लाह से बकरी है और ये 2 बच्चे हैं, एक मेल फीमेल। और ये बाकी माशाल्लाह से नंबर आ रही है 4 के ऊपर बकरी, इसके साथ जो है एक बच्चा माशाल्लाह राजनपुरी गुलाबी बकरी है। और इसका फेस भी आप चेक करें, दांत दिखा सो, कि दांतों में जो ना 4 दांत है। बाकी जो चीज़ है ना वो आपको क्लियर बताऊंगा। गुलाबी फेस में बिल्कुल खूबसूरत बकरी है। ये माशाल्लाह से 4 नंबर बकरी आ रही थी और ये इसके साथ एक फीमेल है। मतलब फीमेल का कलर देखें राजनपुरी गुलाबी में और तोता फेस में, लाल आँखें, माशाल्लाह से बिल्कुल खूबसूरत चीज़ है। ये देखें, ये फीमेल है एक। और ये नंबर आ रही है 4 के ऊपर। ये फाइनल आपको मिलेगी 43,000 रुपये की। कम से कम 30,000 रुपये की बकरी है और कम से कम 15,000 रुपये की फ़ीमेल है माशाल्लाह से। इस तरह की खूबसूरत प्रिंट में ये अभी छोटी बच्ची ना ये चारा खाना शुरू कर दिया, ये देखिए। और ये बकरी आपको दूध पिला के दिखाता हूँ। 43 की फ़ाइनल देंगे। 4 नंबर बकरी एक फ़ीमेल के साथ है, लेकिन 2 बच्चों वाली मिल जाए, लेकिन क्वालिटी का रेट होता है। और ये बाकी जो है मैं आपको दूध पिला के दिखाता हूँ। जो भी पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह उसे देंगे, ठीक है। ये देखिए माशाल्लाह से इसका दूध वगैरह मैं आपको चेक करा देता हूँ, ठीक है। ये इसका दूध है, क्योंकि बच्चे फीमेल ने भी पी लिया ना, इस वजह से। बाकी जो चीज़ है ना वो आपको क्लियर बताऊंगा। ये देखिए, ये बकरी दोबारा क्रॉस भी होगी है बस का। ये 4 नंबर प्यारी 43,000 की देंगे, एक फीमेल के साथ है। और ये बाकी माशाल्लाह से नंबर आ रही है 5 के ऊपर बकरी, अब्लक प्रिंट में और शेरा प्रिंट में बकरी है। और इसके साथ 2 बच्चे, मेल एंड फीमेल दोनों मेल है माशाल्लाह से। 2 दही माँ के बच्चे हैं माशाल्लाह से। इन्होंने भी चारा वारा शुरू कर दिया और दोबारा 15 से 20 दिनों के बकरी दोबारा क्रॉस भी होगी, ठीक है। ये मेल खूबसूरत प्रिंट में, एक मक्खी चीना है और शेरा प्रिंट में। और ये नंबर आ रही है 5 के ऊपर बकरी और फाइनल आपको 45,000 रुपये की मिलेगी, ठीक है। मैं आपको दांत भी दिखाता हूँ और दूध पिला के दिखाता हूँ। दांत दिखा दो, ये अभी दांतों में 6 दांतों वाली। बाकी जो चीज़ है ना वो आप क्लियर बताएंगे। अगर आप कम से कम अकेली बकरी 25,000 रुपये की और कम से कम इस तरह के 25,000 रुपये के बच्चे हैं, इस तरह 50 बनता है, लेकिन ये आपको 45,000 में फ़ाइनल देंगे। आपको दूध पिला के दिखा देता हूँ। और ये बाकी जो ना मैं आपको दूध पिला के दिखा दूँ। ये माशाल्लाह इसका जो दूध है ना, पाकिस्तान की जो नंबर 1 बकरियाँ होती है ना दूध वाली, इतना दूध है माशाल्लाह जैसे गाय का भी नहीं होगा। ये देखिए इसके थन देखें माशाल्लाह जैसे भैंस के होते हैं। ये चीज़ होती है माशाल्लाह इनके गाय दूध, ठीक है। ये 45 की देंगे, 5 नंबर बकरी। दूध भी आप चेक कर लें, 2 लीटर दूध देगी। ये बच्चे पी रहे हैं दूध, ठीक है, बस को छोड़। और ये बकरी है। और ये बाकी जो ना मैं आपको चला के दिखा देता हूँ बकरी को भी और बच्चों को भी। ये देखिए माशाल्लाह से। और ये बाकी माशाल्लाह से नंबर आ रही है 6 के ऊपर बकरी, माशाल्लाह से शेरा प्रिंट की बकरी है। और इसकी हाइट, लंबाई और खूबसूरती आप चेक कर लें। और इसके साथ जो ना एक फ़ीमेल है माशाल्लाह से। तले छोड़े तले। इसकी फ़ीमेल मैं आपको दिखाता हूँ। 3.5 से 4 महीने की फ़ीमेल है माशाल्लाह। इसका नकोड़ा भी आप देखें, ये देखिए फेस भी आप चेक करें, बिल्कुल खूबसूरत और ओरिजिनल चीज़ है। ये फ़ीमेल है एक, ठीक है, बिल्कुल आउट क्लास और ओरिजिनल। ये भी शेरा प्रिंट की है। और ये 6 नंबर बकरी आ रही है। फाइनल आप दोस्तों को मिलेगी 36,000 रुपये की, ठीक है, एक फ़ीमेल के साथ है। कम से कम 25,000 रुपये की बकरी, कम से कम 14-15,000 की फ़ीमेल है। इस तरह बनता है 40-42, लेकिन ये आपको फाइनल 36,000 की दूंगा, ठीक है। बाकी मैं आपको दूध पिला के दिखाता हूँ और दांत भी चेक करा देता हूँ। दांत दिखाता हूँ, दांतों में 4 दांत है। मैं आपको दूध पिला के दिखा देता हूँ। और ये बाकी जो ना मैं आपको दूध पिला के दिखा देता हूँ, ठीक है। ये फीमेल दूध पी रहे माशाल्लाह से। ये देखिए बिल्कुल खूबसूरत और इसका दूध भी काफ़ी है माशाल्लाह से। अगर फीमेल को पिला के ना 1 लीटर सुबह शाम दूध देगी। ये देखिए इस तरह की दूध वाली बकरियाँ आप किसी ने नहीं दिखाई होगी माशाल्लाह से। ज़्यादा दूध और ज़्यादा बच्चे देने वाली। ये देखिए फीमेल दूध पी रहे हैं माशाल्लाह से। बाकी जो चीज़ है ना वो आप क्लियर बताएंगे। बाकी अब आपको जो ना मैं एक साथ दिखाता हूँ। और ये बाकी जो ना मैं आप दोस्तों को एक जगह पे दिखा देता हूँ। ये माशाल्लाह से कुल टोटल जो ना 6 बकरियाँ हैं और जो ना इनके साथ 10 बच्चे हैं। और ये फाइनल प्राइस आपको मिलेगा पूरा सेट 2,70,000 रुपये का। बाकी जो भी पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह उसे देंगे। बाकी मैं आपको फिर भी चला के दिखा देता हूँ। ये इनके बच्चे देखिए, नन्हे मुन्ने बच्चे हैं माशाल्लाह से। ये देखिए बाकी वीडियो कैन में आप दोस्तों के अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो खलील गुर फार्म को सब्सक्राइब भी करना है, लाइक भी। अगर वीडियो अच्छी लगे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना है। 6 बकरियां और 10 बच्चे माशाल्लाह से। अज्जड़ माल का गोट फार्मिंग करें, सुन्नत तरीका भी है। ये देखिए बच्चे माशाल्लाह। तो वीडियो को ये ख़त्म करते हो कि दोस्तों